देखिए कितनी तेज़ बारिश हो रही है, तूफ़ान के साथ है ये बारिश। अचानक से बारिश होने से सारे लोग अभी रुके हुए हैं। बहुत ही ज़्यादा बारिश है। इतनी बारिश तो लग रहा है मैंने सावन में कभी नहीं देखी हो। इतनी तेज़ देखिए, ये देखिए चारों तरफ बारिश है, लोगों की भीड़ है। बारिश इतनी तेज़ हो रही है कि बारिश भी दिखाई नहीं दे रही है, चारों तरफ बारिश ही है। अभी टोल टैक्स पे रुक गए हैं इतनी बारिश तेज़ होने की वजह से, और वहाँ पर बहुत ज़्यादा जाम हो गया है। आवाज़ तो सुन सकते होंगे बारिश की आवाज़। ये देखिए आवाज़ सुनिए कितनी तेज़ हो रही है बारिश। बहुत तेज़ बारिश है, बहुत ही ज़्यादा तेज़ है।